बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम मेरे दोस्त फार्मर कैसे हैं। मैं आपका दोस्त डॉक्टर शुएब और आज की वीडियो लेके आया हूँ अपने किसान दोस्त भाइयों के लिए भेड़ बकरियों के बारे में। ऐसे किसान दोस्त या ऐसे हमारे मजदूर तबका लोग जो बकरियां चराते हैं लोगों से उधार पे लेके, जिसको कहते हैं जी दिहाड़े से डंगर ले लिया या दे लिया। दिहाड़े वाले डंगर जो जानवर हैं उनको वो चराते हैं और उनकी जो बीमारियां हैं लाक होती हैं, उन पे कौन कौन सी बीमारियां हमला करती हैं और किन किन चीज़ों की ज़रूरियात होती है, जैसे मैं अपनी आज की वीडियो में साथ दिखाऊंगा कि ये जो पठान हजरात लोग हिजरत करते हैं और अपने रेवड़ जो हैं चराते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करते हैं। तो इन दोस्तों ने मैसेजेस के ज़रिए मालूमात पूछी है कि हमें कुछ ऐसी मेडिसिन बताएं जो हमारे पास मौजूद हों और हम गाहे बगाहे कोई मसला मसाइल हो तो किसी इलाके में डॉक्टर अवेलेबल नहीं भी होता तो हम प्रॉपर उसका ट्रीटमेंट कर सकें। तो आज की हमारी वीडियो बनाने का सिंपल मकसद ये है कि हम चंद एक ऐसी मेडिसिन बताएं जिन दोस्तों ने घरों में जानवर पालतू रखे हैं, भेड़ बकरियां, या वो चरवाहे हैं, हिजरत करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जो है वो रेवड़ लेके जाते हैं और 200-400 बकरी उनके पास होती है लेकिन प्रॉपर डॉक्टर अवेलेबल नहीं होता, जिसकी वजह से अक्सर बेचते जानवरों की डेथ होती रहती है। अफारे की वजह से मर जाते हैं, वाह लगने की वजह से जानवर मर जाते हैं, जानवर को टेम्परेचर हो जाता है उसकी वजह से जानवर डेथ हो जाते हैं, या सर्दी के मौसम में जानवर का टेम्परेचर जो वो लो हो जाता है और उस वजह से उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट ना करने की वजह से जानवर जो वो ज़ाया हो जाते हैं। तो आज की वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे हम अपने जानवरों को ज़ाया होने से बचा सकते हैं, तंदुरुस्त और एक्टिव रख सकते हैं। चंद एक सिर्फ मेडिसिन हम अपने पास रखेंगे तो हम प्रॉपर जानवरों का ट्रीटमेंट करते रहेंगे। आज की वीडियो का हम आगाज़ करें इससे पहले तमाम हमारे दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि जो डेली बेस पे हम जानवरों के रिलेटेड नई से नई वीडियोज़ लेके आते हैं वो एक मैसेज के जरिए अपने दोस्तों तक पहुँचाते रहें। इसके साथ ही हम आगाज़ करते हैं अपनी वीडियो को। जैसे कि ये साथ में मैं दोबारा से वीडियो चला रहा हूँ रेवड़ की के जो परदेसी हजरात होते हैं, पठान, ख़ास तौर पे पठान लोग जो होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करते हैं, तो उनको ये बहुत ज़रूरी है कि चंद एक ऐसी मेडिसिन अपने पास रखनी चाहिए ताकि जानवर जो हैं वो मरने से बचाए जाएँ। ऐसे ही जट ज़मींदार लोग, किसान लोग जो बकरे, दुम्बे, छतरे, कुर्बानी के जानवर वगैरह रखते हैं उनके लिए भी ये ज़रूरी है कि चंद एक अद्वियात अपने पास रखें ताकि जानवरों से फ़ायदा हासिल किया जाए, ना कि वो नुकसान में चले जाएं। पहले मेडिसिन का हम आगाज़ करें इससे पहले बता देंगे कौन कौन सी बीमारियों के लिए हम मेडिसिन बताएंगे। ख़ास तौर पर जैसे ये अभी सर्दी का मौसम है तो इसमें बरसन वगैरह, तरेल वाले पट्ठे चारा जो होता है बरसन तरेल वाला वो जानवर खा ले, साबुत बरसन खा ले, उसमें हवा होती है तो उस वजह से जानवरों का पेट फूल जाता है, अफारा हो जाता है। जानवर को फारा होने की वजह से जानवर 2-4 घंटे में ख़त्म हो जाता है और मालिक को पता नहीं चलता। इसके लिए हम मेडिसिन बताएंगे। इसके अलावा बरसन वगैरह ज़्यादा जानवर खा ले और उसमें जानवर को जो है वाह लग जाए, उससे भी जानवर जो डेली दिन ब दिन जो है वो गाहे बगाहे वीकनेस की तरफ आता है, जानवर कमज़ोर होता जाता है, तो उसके लिए हम जानवरों का इलाज बताएंगे। और इसके अलावा ऐसी और भी बीमारियां हैं, जानवरों की डिवर्मिंग है, जानवरों के जिल्द की शाइनिंग के लिए है, मुख्तलिफ चीज़ें जो है हम बताएंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। पहले बात करते हैं जानवरों की कब्ज़ और वाह के बारे में। हमें 2 सिरप रखने हैं अपने पास, एक रखना है डकार या कालकोरेक्स। इसका ये फ़ायदा है कि जानवर को कब्ज़ हो जाए, जानवर को फारा हो जाए, जानवर प्रॉपर खा पी नहीं रहा तो हम ये सिरप यूज़ करें तो जानवर का फारा भी ख़त्म हो जाता है। अगर फारे का मसला है, जानवर को कब्ज़ का मसला है तो कब्ज़ ख़त्म हो जाती है। जानवर प्रॉपर खा पी नहीं रहा तो जानवर खाना पीना स्टार्ट कर देता है। ये इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं। इसके बाद जानवर को वाह लग जाए, जानवर को डायरिया का मसला हो, जानवर लूज मोशन करना स्टार्ट हो जाए, ब्लडी डायरिया करना स्टार्ट हो जाए, तो उसके लिए हम रिकमेंड करते हैं डी स्कोर या स्कोर एक्स। स्कोर एड मुख्तलिफ कंपनियों की आती हैं, स्कोर एक्स या डी स्कोर जब वो नॉर्मल रूटीन में मिल जाती है फील्ड से वो यूज़ करवाते हैं। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है। जिस किस्म की भी जानवरों को वाह लगी हो, जानवर की वाह जो है वो ख़त्म हो जाती है, जानवर ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा जानवर को हल्का फुल्का टेम्परेचर हो जाता है, जानवर को जैसे ही मौसम स्टार्ट चेंज होता है तो जानवर को निमोनिया की शिकायत होना स्टार्ट हो जाती है। गर्मी का मौसम ख़त्म हो रहा हो या स्टार्ट हो रहा हो, या सर्दी का मौसम ख़त्म हो रहा हो या स्टार्ट हो रहा हो, तो जानवरों को जो है वो
नमूनिया की शिकायत लाख हो जाती है। इसके लिए जानवरों में ख़ासतौर पे जो भेड़ बकरियां दुम्बे छतरे रखते हैं, इनके लिए टाइजेंट जी टाइलो, इसका साल्ट होता है जेंटामाइसिन प्लस टाइलोसिन। इस साल में किसी भी कंपनी का टीका जो है वो मैं कोई मेन नहीं बताऊंगा कि जो आपको अपने इलाके में मिले नहीं। किसी भी कंपनी का टीका जो है ये आप यूज़ करें, इससे बहुत अच्छे नताइज मिलते हैं और जानवर प्रॉपर आहिस्ता आहिस्ता रिकवर हो जाता है। बहुत अच्छा एंटीबायोटिक है। नमूनिया में जानवर को बुखार हो जाता है, नमूनिया की शिकायत है, जानवर को नज़ला ज़ुकाम बुखार है, खांसी है, किसी भी किस्म का इन्फेक्शन है, तो उसके लिए बेहतरीन है, ये हम यूज़ करते हैं। इसके साथ पेन किलर यूज़ करते हैं, लॉक्सन ले लेते हैं या कीटोजैट या लॉक्सन जो है ये बुखार को भी कम करता है, जानवर के पेट दर्द को भी ठीक करता है, जानवरों में किसी किस्म का पट्ठे का खिंचाव उसको भी ये ठीक करते हैं। ये बेहतरीन है। ये जो ख्वाहिशमंद हजरात हैं भेड़ बकरियां पालने वाले, वो ये चंद एक मेडिसिन सिरप जो वो अपने पास रखें। इसके अलावा स्टीराइड जो है वो सोलोमाइन या पेनाका टाइप इंजेक्शन वो यूज़ करवाते हैं। ये किसी किस्म की जानवर पे सोजश हो जाए या इन्फेक्शन हो जाए उसके लिए ये बहुत अच्छे हैं। और इसके साथ हम यूज़ करते हैं 5 ग्राम का इंजेक्शन पेनिसिलिन ग्रुप का। पेनिसिलिन ग्रुप का ये फ़ायदा होता है कि जानवर गब्बन है, जानवर ने बच्चा दिया है या जब बच्चा फेंक दिया या कोई इन्फेक्शन हो गया, पाँव पे ज़ख्म हो गया, किसी किस्म का इन्फेक्शन हो गया अंदरूनी या बरूनी, तो पेनाकार्ड सोलोमाइन टाइप इंजेक्शन, ये साथ इसके पेनिसिलिन ग्रुप का 5 ग्राम किसी भी कंपनी का, बायोपेन है, पेनिस्टन है, पेनकॉम है, किसी भी कंपनी का यूज़ करें तो उससे भी जानवरों को बहुत हद तक जो वो फाका हासिल होता है। ये बेहतरीन मेडिसिन है जानवरों को इन्फेक्शन के लिए। इसके साथ आप हल्की फुल्की एक स्प्रे रखें ज़ख्मों के लिए कि कहीं जगह पे जो इन्फेक्शन हो जाता है, ज़ख्म हो जाता है, तो स्प्रे जो है वो करें ताकि जानवर जो है वो रिलैक्स रहे। इसके अलावा आइवरमेक्टिन साल्ट में एक इंजेक्शन ज़रूर अपने पास रखें ताकि जानवर को किसी किस्म की एलर्जी हो, जानवर को जल्द की शाइनिंग के लिए, जानवर के अंदरूनी कीड़ों के लिए, बैरूनी कीड़ों के लिए, चिचड़ों के लिए लिखें, किसी भी किस्म के जो कह लें कि कीड़े ज़्यादा हैं उनके लिए बेहतरीन रिजल्ट है इसके। ये हमें जो है वो लगाते रहना चाहिए गाहे बगाहे, कम से कम 2-3 महीने के वक्फे के साथ। इसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। ये मेन मेडिसिन है जो मैंने अपने दोस्तों के साथ शेयर की है कि ये मेडिसिन प्रॉपर एक स्टोर की तरह एक बंद कमरे में होनी चाहिए। जो लोग बकरियां पालते हैं, जिनको रेवड़ है, वो जो एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करते हैं, उनके पास ये मेडिसिन होनी चाहिए ताकि वक्त के साथ कोई मसला मसाइल हो तो वो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करते रहें। इसके अलावा जानवरों की डिवर्मिंग है वो बहुत ज़रूरी है। वो अपने पास ना भी रखे तो कोई मसला नहीं, लेकिन साल में 1 से 2 दफ़ा जो जानवर कुर्बानी के पालते हैं या फिर वो रेवड़ है उनके पास, वो हिजरत करते हैं अपने जानवरों को लेके, तो उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है वो डिवर्मिंग करवाते रहें अपने जानवरों की, ताकि जानवर जो चारा वगैरह खाते हैं, पराली वगैरह खाते हैं, यूज़ करते हैं, वो उनको हजम होती रहे हो। जो कीड़ा जात मट्टी वगैरह जानवर के अंदर चले जाती है उसकी वजह से कीड़े पैदा हो जाते हैं, मलाब बन जाते हैं, वो ख़त्म करने के लिए डिवर्मिंग बहुत ज़रूरी होती है। तो इसलिए हमें प्रॉपर इसकी साल में 2 से 3 दफ़ा डिवर्मिंग भी करवानी चाहिए ताकि जानवर जो वो एक्टिव और मोटा ताज़ा रहे। ये थी आज की हमारी सिंपल सी वीडियो जानवरों के बारे में कि कौन कौन सी मेडिसिन बहुत ज़रूरी हैं जो हमने अपने पास रखनी है। ये मैं साथ अपने लास्ट पे फिर से चला देता हूँ कि सबसे पहले काल्कोरेक्स या डकार सिरप एक ले लेना, दोनों में से डी स्कोर या स्कोर एक्स, इन दोनों में से भी एक सिरप ले लेना है। उसके बाद टाइलोसिन प्लस जेंटामाइसिन साल्ट में कोई भी टीका ले लेना, टाइजेंट ले लें, टाइलोसिन ले लें, कम्बिसोन ले लें, जेंटा कम्बिसोन ले लें या टाइटन ले लें, कोई भी किसी भी कंपनी का। इसके साथ हमने पेनिसिलिन ग्रुप का 5 ग्राम का टीका लेना है, पेनाकार्ड या सोलोमाइन ये टीका लेना है, और साथ हमने लॉक्सन या कीटोजैक्ट इन दोनों में से एक लेना है। ये मेडिसिन प्रॉपर हमने अपने पास रखनी है। किसी भी टाइम पे कोई भी मसला हो जाता है, जानवर को फारा हो जाए, जानवर को कब्ज हो जाए, जानवर को वाह लग जाए, जानवर को नमूनिया हो जाए, जानवर को बुखार हो जाए, जानवर खा पी नहीं रहा, जानवर को कोई इशू आ रहा है, तो हम प्रॉपर वो मेडिसिन अपने पास से निकाल के यूज़ कर सकें। क्योंकि ये मेडिसिन बहुत ज़रूरी है। जो मैंने मेन मेडिसिन बताई है कि जानवरों को एक्टिव रखने के लिए कौन सी मेडिसिन चाहिए, ये 100% इसका रिजल्ट है और हमें ये यूज़ करते रहना चाहिए। इसके साथ ही हमें तमाम हमारे दोस्त इजाज़त दीजिए। कल हम एक नई वीडियो के साथ अपने दोस्तों के सामने हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।